हेलो गाइस, फिर से स्वागत है और एक न्यू वीडियो में। आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आपके मिक्सर ग्राइंडर में आवाज़ आती है या पूरी तरह से बंद पड़ चुकी है। इसमें आवाज़ जो हम मटर खोले हैं इसमें दिक्कत आ रही थी। इसमें एक आवाज़ कर रहा था, तो इसमें दिक्कत क्या है वो आज आपको बताने वाले हैं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर हम घुमाने पर इसमें आवाज़ आ रहा था, तो मटर को हमने इसको खोल लिया है। तो सारी कनेक्शन और पूरी जानकारी इसमें वीडियो में देने वाले हैं। देखिए यहाँ पर बूज खा चुका है। देख, शाफ्ट को हम ऐसे टच कर रहे हैं तो यहाँ पर हिल रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसको हम खोल के देखते हैं। सबसे पहले इस दो नट यहाँ पर स्क्रू लगा हुआ है, यहाँ पर हम खोल लेते हैं फटाफट से। तो देखिए कुछ इस तरह से आपको खोल लेना है। तो यहाँ पर दो जो स्क्रू लगा हुआ था यहाँ पर हम खोल चुके हैं। तो उसके बाद में आपको इसका ऊपर का जो साइड है कुछ इस तरह से आपको निकाल लेना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर जो आपका ग्राइंडर में आवाज़ आता है तो इसमें दिक्कत यहाँ बूस्ट की प्रॉब्लम है। तो उसको चेंज करना है किस तरह से। देखिए यहाँ पर शाफ्ट हल्का सा कटा हुआ है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो यहाँ पर आप बूस्ट नया वाला इसमें डाल लेते हैं, तो इसमें आवाज़ वो सही हो जाएगी। तो फटाफट से यहाँ पर देखते हैं बूस्ट किस तरह से चेंज किया जाता है। आपको यहाँ पर 3 यहाँ पर दिख रहा होगा होल, तो आपको डायरेक्ट ऐसे बूस्ट को निकाल सकते हैं। शाफ्ट डालकर इसको डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, कुछ इस तरह से निकाल सकते हैं। इससे निकालने से आपको एक चीज़ का दिक्कत आएगा, इसमें जो बूस्ट को क्लैंप जो लगा हुआ रहता है, जो दिखा देते हैं, इस जो क्लैंप लगा हुआ रहता है तो ये टूट जाता है तो डायरेक्ट ठोकने पर। तो आपको जो 3 होल दिखाए तो आपको उसको ड्रिल करके निकालते हैं तो बेहतर तरीके से ये निकल जाता है, ये टूटता भी नहीं है। तो देखिए दोस्तों, नया वाला बूस्ट हम इसमें डाल चुके हैं। तो पुराना वाला बूस्ट वहाँ पर रखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें कुछ ऑयल इसमें डाल लेते हैं, यानी कि आपका पुराना वाला जो ऑयल होगा मोबिल, तो उसको डाल लेते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको क्लैंप को बिठाना है। ठीक है, बूस्ट को हम बैठा दिए हैं, तो क्लैंप को कुछ इस तरह से आपको डालना है ऊपर की तरफ से। देखिए, और एक पेचकस की मदद से, तो आप किसी भी चीज़ से आप लोग इसको ऐसे ठोक कर चारों ओर से ठोक कर इसको बिठा सकते हैं। या देख सकते हैं यहाँ पर जो कुछ इस तरह से हमने इसको बिठा लिया है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर हमारा बूस्ट सही तरह से बैठ चुका है और इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा साफ़ हो चुका है। तो इसमें जो ऑयल लगा हुआ था वो साफ़ कर लिया है। तो हमारा जो बूस्ट है ये इस तरह से आपका बूस्ट को बिठाया जाता है। तो इसमें शाफ्ट में जो हल्का सा हम पेपर इसमें मार लिए हैं तो पेपर लग चुका है। यहाँ पर लगाकर इसको इसमें ऑयल लगाकर इसमें आपको आर्मेचर इसमें बिठा लेना चाहिए। देखिए ऑयल हमने इसमें डाल लिया है। तो ऑयल डालकर कुछ इस तरह से आपको बिठा लेना है। उसके बाद में नेक्स्ट जो आता है फील्ड कॉइल को आपको किस तरह से इसमें बिठाना है। यहाँ पर एक बॉल लगाना होता है। तो देखिए यहाँ पर ये बॉल लगा लिए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो बॉल लगा चुके हैं कुछ इस तरह से आपको स्टेटर यानी कि कॉइल को कुछ इस तरफ से होल के साइड में आपको रखना है। देखिए कुछ इस तरह से आपको बिठाना है। तो आपको इसमें 2 चीज़ सीखने को मिलती है, कभी भी आर्मेचर भी ख़राब होता है तो कुछ इस तरह से खोल के आप भी बिठा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, तो एक होल के साइड में आपको यहाँ पर इसमें कुछ ऑयल हम डाल लेते हैं। ये सूख चुका है तो इसमें भी हम ऑयल डाल लेंगे। ठीक है, तो इसमें जो ऑयल लगाकर इसको हम फिट करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम ऑयल डाल लेते हैं। देखिए अच्छी तरह से ऑयल को डाल लिया है। डालकर कुछ इस तरह से हम इसमें बल्ब लगा दिए हैं। इसमें जो ऑयल थोड़ा सा ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको बिठाना है। देखिए दोस्तों, हम जिस तरह से बिठा रहे हैं आपको इसी तरह से बिठाना है। तो कोई भी मिक्सी ग्राइंडर का आप बूस्ट और आर्मेचर कुछ इस तरह से आपको चेंज करके कुछ इस तरह से आपको फिटिंग करने का रहता है। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से हमने लगा लिया है। तो इसका हम जो बोल्ट निकाला हुआ था यानी कि स्क्रू निकाला हुआ था, तो कुछ इस तरह से यहाँ पर इसको पलटा लेना है, क्योंकि इस तरह से जो नट है इसमें कसा जाएगा बोल्ट। ठीक है,
तो यहाँ पर कुछ इस तरह से लगा लेते हैं, जैसे खोला हुआ था वैसे ही हम इसको लगा लेते हैं। अब दोनों साइड से हम इसको अच्छी तरह से कस लेंगे, ठीक है। इसको कस लेने के बाद में तो ये हमारा जो है मटर ये कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके बाद में इसको अच्छी तरह से हम कस लेते हैं, क्योंकि ये अच्छी तरह से टाइट हो चुका है। तो इस तरह से आपको घुमा के देखना है, कहीं पर जाम की दिक्कत ना आती है। तो इसको अगर कहीं पर जाम की दिक्कत आती है तो आपको इस तरह से आपको ठोक कर इससे आपको सही कर लेना है, ठीक है। चारों ओर से आपको ठोक कर सही कर लेना है। तो आपका इस तरह से पूरा मक्खन की जैसा घूमने लगेगा, कहीं पर लगने की चांस नहीं रहेगी। तो हमने ऐसा ही करके इसको है जो सही कर चुके हैं। तो उसके बाद में इसका जो कार्बन है, यहाँ पर कार्बन कुछ इस तरह से डाल लिया है। तो इसका पिन जैसा लगा हुआ था वैसे ही आपको खोलना है। अब देखिए यहाँ पर जो है कार्बन को इस तरह से कुछ बिठाने का रहता है, तो यहाँ पर ऐसा प्रेस करना। उसके बाद में आपको यहाँ पर हमने कार्बन लगा लिया है, तो दूसरी साइड का जो कार्बन है वो लगा लेते हैं। कुछ इस तरह से लगाकर हम इसको जो है इस तरह से आपको पकड़ के प्रेस करना है अंदर की तरफ। तो ये जो है ये लग जाएगा। उसके बाद में हम जो ऊपर की क्लैंप है, ठीक है, उसको अंदर की तरफ इस तरह से डाल लेना है। तो हमारा जो मटर है अब चालू होने के लिए रेडी हो चुका है। अब जो है बारी आती है चेक करने की। तो यहाँ पर हम इसको चेक कर लेते हैं कि आवाज़ जो है वो सही हुआ कि नहीं। तो सबसे पहले हमको जो देखना है, तो आप खोलते टाइम जो है आपको ध्यान रखना है आपका कॉमन वायर कौन सा इसमें था, ठीक है। हमारा कॉमन वायर कौन सा है वो हमको पता है, ठीक है। अब जो है हमारा जो ये है येलो वाला 2 नंबर और रेड वाला 3 नंबर, और ये जो हमारा कॉमन है ब्लैक वायर का, और वाइट वाला जो है हमारा 1 नंबर वाला है, ठीक है, रेगुलेटर का। ये तो कॉमन हो गया, ये हो गया 1 नंबर रेगुलेटर में लगेगा जो स्विच में लगता है। तो बाकी का हमारा 2 नंबर येलो वायर है 2 नंबर, और ये जो रेड कलर का है ये 3 नंबर है। तो सबसे पहले हम जो है एक वायर को हम फंसा लेते हैं। कुछ हम इसको चेक करने वाले हैं। देखिए हम ब्लैक वायर को हमको सीरीज वायर में हमको लगा लिया है। उसके बाद में अब जो बारी आती है इसको चेक करने का, किस तरह से चेक किया जाता है। तो हम इसको चेक करके देखें तो ये सही तरह से चल रहा था। तो सबसे पहले हम इसको जो है कवर में बिठा लेते हैं। तो कुछ इस तरह से आपको जो बिठा लेना है। इसकी साउंड जो है हमारी बराबर हो चुकी है। तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से बिठाना होता है। उसके बाद में एक ऊपर में एक रबर जो यहाँ पर लगा हुआ है, देख सकते हैं। इसका रबर जो यहाँ पर एक लगा हुआ है, इसको निकाल के दिखाते हैं आपको। तो देखिए कुछ इस तरह से जो आपको ऊपर की साइड में यहाँ पर होल को होल मैचिंग करना है। तो इसमें जो है डाल लिए हैं। तो उसके बाद में इसका कवर है जो है आपको ध्यान से रखना है, यहाँ पर कुछ इस तरह से लगाना रहता है, ठीक है। उसके बाद में ऐसे लगाकर आपको इसको ऊपर हाथ रख कर इसको पलटा लेना है, ठीक है। पलटा कर इसको जो यहाँ पर 4 जो स्क्रू लगा हुआ है उसको अच्छी तरह से इसको कस लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं 4 यहाँ पर जो है स्क्रू है यहाँ पर कस लिया है। तो देख सकते हैं एक एक करके हमने सभी को जो है कस लिया है अच्छी तरह से। तो हमारा ये कंप्लीट हो चुका है ग्राइंडर। अब जो बारी आती है कनेक्शन का, ठीक है। हमारा देखिए एक वायर जो हमारा यहाँ पर देख सकते हैं ये एसी करंट का जो है एक वायर हमारा स्विच में लगा हुआ है। तो यहाँ पर अच्छी तरह से देखिए, और ब्लैक वायर एक हम खुला हुआ है, वो किस में लगेगा वो आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हमको स्विच में जो है मार्किंग कर लेना है। तो हमारा स्विच में जो लिखा होता है एक नंबर 2 नंबर 3 नंबर यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। तो हमको खोलते टाइम हमको ध्यान देना है कि हमारा कौन सा कलर का वायर किस में लगा हुआ था। तो हमको खोलते टाइम हमको इस चीज़ का ध्यान देना है। तो हमारा जिस कलर का जहाँ पर लगा हुआ था उसी तरह से हमको इसमें फिट कर लेना है। तो यहाँ पर हम जो 1 नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, तो 2 नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, और यहाँ पर 3 नंबर लिखा हुआ है। तो हमको जो खोलते टाइम उस चीज़ का ध्यान देना है। तो सबसे पहले हमको जो है वाइट कलर का हमारा जो 1 नंबर में लगा हुआ था तो उसको लगा लेते हैं।
तो ये लग चुका है वाइट कलर का, और ये हमारा येलो वायर जो है 2 नंबर में लगा हुआ था। तो स्विच में जो लिखा हुआ उसी तरह से आपको जो कलर हिसाब से आपको मार्किंग करके वायर खोलना है, उसी तरह से आपको लगा लेना है। तो देखिए दोस्तों, हमारा रेगुलेटर जो स्विच होता है उसमें 3 वायर लग चुका है, और बाकी का एक एसी का और हमारा जो कॉमन वायर था हम मार्किंग करे थे। तो ये अब जो ये 2 पिन बचा हुआ है वो कहाँ पर लगेगा वो आपको दिखा देते हैं। तो इस 2 वायर जो बचा हुआ है वो 2 वायर को हमको कहाँ पर लगाना है। देखिए एसी का एक वायर आया हुआ है, एक मोटर से एक तार निकला हुआ है। तो इसी तरह का सभी ग्राइंडर को आप ठीक कर सकते हैं। बाकी का 2 वायर बचा हुआ था, तो यहाँ पर हम 2 पिन को यहाँ पर इस 2 पिन में, देखिए ये 2 जो पिन बचा हुआ है, ये 2 पिन को हम जो है इस 2 पिन में यहाँ पर जो स्विच में है, यानी कि ट्रिप स्विच बोलता है, कोई ओवरलोड स्विच बोलता है। तो आपकी भाषा में क्या स्विच बोलते हैं वो आपको उसी तरह से कनेक्शन कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, बाकी का जो कनेक्शन है उसको फिट कर चुके हैं। आपको इस साइड का निशान एक दिख रहा होगा, तो उसी साइड से आपको जो इस कपलर को आपको ध्यान के साथ में इसको लगाना है। अगर इसका जो जिस साइड लगता है नहीं ध्यान देंगे तो आप जैसे ही ठोकेंगे वो नहीं लगने वाला है, तो इसमें नहीं फंसेगा। तो ध्यान के साथ में आपको लगा लेना है। तो हमारा जो ग्राइंडर है कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं सीरीज लाइन में हम चेक कर रहे हैं, तो आवाज़ जो है बिल्कुल नहीं आ रहा है। जो इसका साउंड है वो हम बंद कर चुके हैं, तो आपको साउंड जो है इसका आवाज़ नहीं सुनाई दे रहा होगा। तो इसका जो आवाज़ जो है वो पूरी तरह से जैसे नए ग्राइंडर आता है, मिक्सी ग्राइंडर, तो उसी तरह से तो इसकी आवाज़ जो है बढ़िया तरीके से इसका आवाज़ आ रहा है। तो आपके इसमें ग्राइंडर में आवाज़ आ रहा है या आर्मेचर ख़राब हो गया है, कुछ इस तरह से मोटर को खोलकर ग्राइंडर से अलग करके फिट कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।